हेलो फ्रेंड्स, मैं गायत्री और गायत्रीज किचन में आज हम बनाने जा रहे हैं पत्ता गोभी से कैबेज पाई। ये बहुत ही हेल्दी है, बनता भी क्विकली है, टेस्टी है और इसका टेक्सचर भी बहुत ही अच्छा बना है। आप इस रेसिपी को फॉलो करके आप भी इसी तरह से डिलीशियस और हेल्दी कैबेज पाई बना सकते हो। कैबेज में बहुत ही कम कैलोरीज होती है, तो इसे खाने से वेट लॉस में हेल्प होती है। इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। शुरुआत में हम पत्ता गोभी को आधे में कट करके इसमें से आधा पत्ता गोभी हम यूज़ करेंगे। इसके बीच का हिस्सा हम पहले निकाल लेंगे। और इस तरह से पत्ता गोभी को बारीक कट कर लेंगे। पत्ता गोभी कट करके तैयार है। चलिए अब हम एग्स का मिक्सचर बनाते हैं। एक मीडियम बाउल में 3 एग को लेंगे। इन एग्स को लगभग 1 मिनट तक हमें विस्क करना है। इन विस्क किए हुए अंडों में हम डालेंगे 3/4 टीस्पून नमक। नमक का आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हो। 1/4 टीस्पून मिर्ची पाउडर, चॉप किए हुए 2 मिर्ची और धनिया पत्ता। इन सबको एक मिक्स दे देंगे। इसमें हमें ऐड करना है 1/2 कप कॉर्नफ्लावर और इसको एक मिक्स दे देंगे। एग का बैटर हमारा बनकर तैयार है। ये कुछ इस तरह से थिक बनेगा। एग के बैटर को हम कैबेज में मिला देंगे। इनको हमें लगभग 4 से 5 मिनट तक मिक्स करना है। ऑनियन के भजी का बैटर जैसे ये वाला बैटर बनेगा। चलिए अब हम 2 टेबलस्पून ऑयल पैन में डालकर पैन को ग्रीस कर लेते हैं। पैन ग्रीस हो चुका है। अब हम इसमें बैटर को ट्रांसफ़र कर लेते हैं और कोई भी इस तरह का स्पैचुला यूज़ करके आप इसको फ्लैट कर सकते हो। चलिए अब हम गैस को ऑन कर लेते हैं। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। इसको लीड से कवर करके लगभग 7 से 8 मिनट तक कुक करेंगे। चलिए कैबेज पाई की एक बाजू कुक हो गई है। अब इसको हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और पैन को ऊपर उल्टा रख के कैबेज पाई को हम पैन में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
ध्यान रखिए पैन गरम होता है तो ये काम आप सावधानी रखकर कीजिए। बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। अब इस कैबेज पाई को हम स्पैचुला से थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि दूसरी बाजू को हर तरफ से कुक हो जाए, और लीड कवर करके हम इसको भी 7 से 8 मिनट तक कुक करेंगे। देखिए ये बहुत ही इजीली स्लाइड होता है पैन से। आपको स्पैचुला भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है इसको ट्रांसफ़र करने के लिए। अब कैबेज पाई की दूसरी बाजू भी बहुत ही अच्छी तरह से कुक हुई है। चलिए अब हम इस कैबेज पाई पर थोड़ा सा चीज़ स्प्रिंकल कर लेते हैं। चीज़ का थिन कोट ही हमें करना है। हमने यहाँ मैक्सिकन चीज़ का यूज़ किया है। आपके पास जो चीज़ अवेलेबल हो आप उसका यूज़ कर सकते हो। इसको अब 2 मिनट के लिए हम कुक करेंगे चीज़ मेल्ट होने तक। इससे चीज़ का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है कैबेज पाई को। चलिए कैबेज पाई बनकर तैयार है। इसे प्लेट में निकाल कर कट कर लेते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। देखिए बहुत ही अच्छा इसका टेक्सचर बना है। ये बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही कम समय में बना है। इस पर आप ऑनियन कैप्सिकम का टॉपिंग कर सकते हो। इसे आप कोई भी सॉस के साथ खा सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।